हड्डी है, ये क्लाइविकल की हड्डी है, कॉलर बोन है। अच्छा। ये ऊपर से इस हड्डी के 2 टुकड़े हो गए, ये क्लाइविकल अच्छा, कॉलर बोन है, यहाँ ये से वाली टूटी है? टुकड़ी है। हाँ, ये अच्छा। कॉलर बोन है। अच्छा। आपकी चक्कर में आएंगे तो आप एक्सेस में लिया ना, तो और मैं बता दूंगा। अभी तो चलो आप ठीक है, मजबूरी है, इतनी दूर से आए जी। हैं, तो अपन ने व्हाट्सएप पे आपका आ गया है एक्से, तो अपन ने व्हाट्सएप पे देखा, आपको बता दिया। बाकी वैसे ओरिजिनल वीडियो में आपको समझा दूंगा। ये आपकी कॉलर बोन की हड्डी है, जिसको क्लाइविकल बोलते हैं। जी। ये आपका है, ये वाली है। ह्यूमरस एक्यूरेट है, रिब में कहीं कोई फ्रैक्चर नहीं आया है, रिब बिल्कुल एक्यूरेट है, खाली क्लाइविकल का फ्रैक्चर है, ये वाली। 1-2 मिनट का होता है, और वो भी इतना दर्द नहीं होगा। आप बिल्कुल अभी आप देखना, आपके सामने आप खुद ही बोलोगे, मतलब आपको तो एहसास ही नहीं होगा। नहीं, सवाल ही नहीं है, मतलब आपको तो एहसास भी नहीं होगा। हाँ सर, आपका नाम सुन के आया हूँ। देखो, डॉक्टर की बजाय जाने के बजाय आपके पास आना उचित सोने का क्या है? सोने पे आप सीधे सो सकते हैं ना, सिर्फ इस साइड नहीं सोना है नहीं, आपने। मतलब नीचे जमीन पे चलेगा या बेड वगैरह? बेड पे सो जाओ, जमीन पे सोए तो? जमीन पे सो तो कोई दिक्कत नहीं। अब आप आइए ना, क्या हुआ सर इनका? इनके सर ये कॉलर बोन है, क्लाइविकल बोन बोलते हैं इसको। तो क्लाइविकल का जो हेड है, इसका कंपाउंड फ्रैक्चर है। कंपाउंड यानी कि 2 टुकड़े हो जाना, इनको हेड फ्रैक्चर नहीं, कंपाउंड फ्रैक्चर। ये कॉलर बोन की जो हड्डी होती है, इस तरीके से टूट के एक के ऊपर ऊपर चढ़ जाती है। ओके। तो इस अभी इनकी हड्डी अपन बैठाएंगे, सेट करेंगे, तो इसको हेड को अपन इस तरीके से पोजीशन से नीचे लेके इसको यूं सेट कर देंगे। हाँ, बिल्कुल रिलैक्स, फ्री, आराम से, नॉर्मल। अब है ना, आप आराम से बैठो, इस हाथ को यहाँ रखना है आपने, ऐसे रखो, बिल्कुल फ्री। हाँ, आप साइन कर सकते हो। क्या नाम बताया था आपका? हंसराज राठौड़, खास प्रॉपर झालावाड़ भारी। बस, शाबाश। हाँ, अब आप है ना हल्का सा उस साइड झुको, हाँ उधर झुको, हाँ जी झुको, झुको। बस बस, बहुत बढ़िया। हाँ, अब आप इधर आओ। अब आप है ना खाली इनके हाथ को ही पकड़ के खींच के रखो। हाँ, बहुत बढ़िया। हाँ हाँ, आप कोशिश करें उधर झुकने की। जितना खींच सकते हो, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी मत करिए हंसराज जी, बहुत बढ़िया। बस, ये आ गई, बहुत अच्छा। बस, ये आ गई, ये ऊपर आती है। बस, बस। अब आपको ऐसे दोनों शोल्डर यूं, और कोशिश करें आप सीधा बैठने की, नॉर्मल तरीके से, इजी वे। बस, बहुत बढ़िया, सीधे बैठो, सीना बाहर। हाँ, बस ये आप देख सकते हैं, बहुत बढ़िया। ऐसे ही रहना है, जितना आप सीधा बैठेंगे, बहुत बढ़िया। हाँ, ऐसे ही रहना, बहुत बढ़िया। हाँ जी, वो हड्डी ऊपर आ गई है। बस 1-2 मिनट का ही दर्द सहन करना होता है, और इसके अंदर भी कोई इतना अपन ने जुल्म नहीं किया है। इतना तो नॉर्मली सहन करना भी जरूरी होता है। दर्द इतना कुछ बोतल पे नहीं पड़ेगी ना मतलब। अरे, क्या बात है। इसकी एडवाइस तो मैं नहीं दूंगा, मैं तो आपसे कहूंगा कि आपको कैल्शियम खाना है। जितना आप कैल्शियम खाएंगे उतना ज़्यादा बढ़िया है। और कैल्शियम के अंदर जो भी आप लेना चाहें, हड्डियों का सूप भी ले सकते हैं, और देसी दवा के अंदर गांगड़ी आती है एक, आयुर्वेदिक के अंदर, है ना। तो वे जो गांगड़ी है, अपने कहीं आज भी बुजुर्ग वाले गाँवों के अंदर गांगड़ी का उपयोग करते हैं। उसको लेने का तरीका होता है गांगड़ी का, वहाँ भी नहीं सकता मुझे मतलब। नहीं, आपको सिर्फ ये है कि टॉवेल जैसे गर्म पानी में हल्का सा वॉश करके टॉवेल से आप बॉडी को वॉश कर सकते हैं। हड्डी ज्यादा कटी क्या बोल रहे हैं? हाँ, वो हड्डी अभी बिल्कुल सेट हुई ना, अभी तो समझ सकते हैं कि आप पे क्या बीत रही है, और बहुत अच्छी हिम्मत रखी है आपने।
सर अभी फिर बाइक पे लेके नहीं, आराम से बाइक पे लेके जा सकते हैं इजीली, कोई दिक्कत नहीं। और एक अच्छी बात है कि आपने इनका आर्म्स पाउच लगा रखा है। ये आर्म्स पाउच जो है वो इसको हड्डी को हिलने नहीं देगा। सर दोनों लोगों को भाई वो क्लाइविकल प्रेस आप लेके आना, तो वो लगाने का है, टाइट कैसे क्या लगता है वो मैं बता दूंगा। अगर आपको आता है लगाना तो आप घर पे लगा सकते हैं, लगा है ना, लगा सकते हैं। अगर आपको कोई बॉडी दिक्कत में है ऐसे रहती है, हाँ पूरा चेस्ट बाहर होता है। बिल्कुल चेस्ट बाहर आता है। ये रात को सोते समय छुट्टी है। हाँ जी। अब जो खेल है वो सारा इसी पट्टी का ही है। अब आपने इस तरीके से इस पट्टी को थोड़ा पकड़ के रखिएगा, पीछे की तरफ प्रेशर देके रखो। हाँ, सीना बिल्कुल सीधा, बहुत अच्छा। तो आप यहाँ कौन से रेस्टोरेंट में भी हैं? जो करता हूँ ये रॉयल एक्सप्रेस में। अच्छा, रॉयल एक्सप्रेस में। बस बाकी जिस हिसाब से हड्डी बैठी है तो 1 महीना तो हम कह रहे हैं, लेकिन अपने को पूरा उम्मीद है 20 दिन के अंदर आपको बिल्कुल फ्री कर दूंगा। कितने दिन में विजिट करने रहेगी? 5 दिन में विजिट होगी आपकी। हाँ, आराम से, बस बस बस। तो झालावाड़ी कोटा अंता होके जाना पड़ता है, वही रास्ता है ना? कोटा अंता। कोटा से सीधा झालावाड़, अंतर जाने की जरूरत नहीं है। अच्छा दरा अच्छा, दरा वाला रोड आ जाता है वो। अच्छा, दरा डाबादे रास्ते में आता है, डाबादे। थोड़ा खींचो बात को। देख लो हड्डी टूटने के वाले भी आपको कह रहे हैं, बोले खींच के रख लो। हाड़ोती भाषा में कहते हैं कि बोले ताकत कौन चकर, हाड़ोती भाषा में। हाँ, हाड़ोती भाषा में कहते हैं। हाँ, क्या मतलब होता है? हाड़ोती भाषा में कहते हैं ताकत, ये मतलब सामने वाले में कमजोर है, ताकत नहीं है, थोड़ा ताकत लगाओ यार। तुमसे ज्यादा तो जानना तो मैं ही हूँ। तो इन भैया जी से वही है कि हड्डी टूटने के बाद भी ये कह रहे हैं कि बोले यार तुम में ताकत नहीं है, तुमसे ज्यादा ताकत तो मुझ में है, और हड्डी तोड़वाने वाले मैं तुम्हें कह रहा हूँ तुम खींचो। तुम खींचो, बोले तुम्हारे में ताकत नहीं है। तुम्हारे ताकत नहीं है। टूटने के बाद क्या मटन बन रहा था पार्टी में। हाँ जी, हाँ जी। बोले हॉस्पिटल ले जाओ, मैंने पहले मटन खाएंगे फिर चलेंगे। तो वही हड़ोती भाषा में ये बोलते हैं, बोले सामने वाले कहते ताकत नहीं, बोले देखो हड्डी तोड़वाने वाले मैं तुमसे ज्यादा ताकत हूँ। बोले यार ताकत लगाओ तुम लोग। देख लो सब, क्या नाम है आपका भैया? किशन जी। आपको फिर चैलेंज कर रहे हैं यार। किशन जी आप पट्टी खींच के रखो यार। हाँ, खींच के रख लो, नहीं तो वहाँ ढाबा देंगे और वहाँ पे दरा में छोड़ देंगे, और दरा के अंदर खूब वो जानवर है, शेर आते हैं, आज भी आते हैं दरा के अंदर, रोड पे आ जाते हैं। अभी तो यहाँ बोल रहे हो, फिर घर पे आप लोगों ने साथ ही रहना है। ये कहीं आपने कहा था कि बस कुछ नहीं करना, खाली थोड़ा सा जो खाने के अंदर 10 की गोली मिला देनी है। खाना तो इन्हीं का हाथ का खाना है आपने। नहीं मैं तो झाड़ू पूजा करता हूँ। सर वाकई में कॉन्फिडेंस है। अरे ये तो लेकिन दर्द का क्या हो रहा? दर्द तो क्या है? ये तो है। अब आप है ना इनको शर्ट जो है वो लाइएगा। अभी तो बैठने दो, आप पहले वो हाथ पे लगाएंगे इनको। हाँ जी, इस हाथ को यहाँ का ये शर्ट बनाई जाएगी पहले, ताकि ये हाथ ऊंचा ना हो। इस हाथ को ऊंचा कर सकते हैं। इस पट्टी को बोलते हैं 1 नंबर, हम इसको एल में बना के बांधते हैं। वैसे मेडिकल लाइन में 1 नंबर से पट्टी बांधी जाती है। ये सर आपने बड़ा तरीके से कहा। हाँ। पहले दिया उनके हाँ जी। वो निशान ही पड़ गए थे यार ब्लड के। हाँ। अगली बार मैं एक्स्ट्रा करा के लाऊं उसको? नहीं अभी नहीं करवाएंगे, अभी आपका ऐसे करवाएंगे 20 दिन के बाद में। जैसे ही 3 हफ्ते हो जाते हैं अपन 21 दिन आपके ऐसे करवाएंगे, 21 दिन ऐसे करवाएंगे। और कुछ मेडिसिन से मुझे नहीं लगा लो, बटन लगा लो, घर जाके चेंज कर लेना, पहना दो।
अभी तो यहाँ सोच लगाना पड़ेगा। हाँ मतलब आराम से ये तो आराम करेंगे 1 महीना। 1 महीना आराम करवाना सर, ये तो आपकी रहेगी। आप दूसरे के साथ दोस्ती होते हैं भैया, भाई मेरे साथ ही नहीं भाई। भाई है दूसरे के साथ ही रहते हैं। सुन कर भी तो भाई उनकी कमाई के वो छोटा हुआ अच्छा भाभी के वो से अच्छा भाई ये लेकिन छोटा हुआ अब है ना अब है ना इस हाथ को अब कितना सा वो रखना आप एक बार वो बताइए। मैं बता वही वही पे डाल दूंगा। और रात को धो सकते हैं इसको? बिल्कुल, रात को जब सोते हैं तो हाथ को सीने पे रखेंगे इसको। इसको रखने का तरीका ये होता है कि ये जो पंजा है ये ऊंचा रहे और ये कोहनी नीचे रहे ताकि स्वेलिंग ना आवे, और यहाँ से इसको टाइट देते हैं जिससे कि ये कॉलर बोन की हड्डी नीचे ना लटके। तो इसको जब भी आपको लगे कि ढीला पड़ रहा है तो आप इसको हल्का सा यहाँ से टाइट खींच सकते हैं इस बेल्ट को। ऊपर से ना? हाँ जी, ये बिल्कुल ऊपर ही रखना है इसको लेवल ये पोजीशन ये आनी चाहिए, ये कि ये सेम पोजीशन ये आनी चाहिए। वो वाला पट्टा भी बांधना है? हाँ वो आप लेके आ जाना, तो वो लगाने का तरीका है वो मैं आपको बता दूंगा। और इसको बार बार यूज हो जाता है तो इसके लिए मैंने गिट्ठा लगा देते हैं यहाँ पे ताकि बार बार ये नीचे यूज ना हो, नहीं तो परेशान हो जाते हैं। एक हल्की से मैं गिट्ठा देके इसको लॉक कर देते हैं ताकि ये बार बार यूज ना हो। और कुछ मेडिसिन हमने लिख के दे रहा हूँ, कैल्शियम वगैरह वो आपको लेनी पड़ेगी। कैसा लगा आपको? रिलैक्स है ना? अभी जो हल्का सा झटका 4 व्हीलर में आया था पहले, अब तो बाइक लेके आए वापस, उसमें हल्का सा भी अगर खड्डा इतना सा भी खड्डा कर देंगे ना तो दर्द होगा। हाँ, अब इसको क्या है, दोनों हड्डियों को यूं सीधा करके इनकी इक्वल पोजीशन में खींच के जो मैंने रखा है यूं रख के ऊपर से सपोर्ट ऐसा दे देते हैं। सपोर्ट दे के देने से इसकी पैकिंग हो गई है, तो ये अब हड्डी यहाँ की हिलेगी नहीं। अब जैसे आप बाइक पे जाओगे तो आपको खुद को एहसास हो जाएगा कोई चीज़ हिलेगी नहीं। तो इसको यहाँ का रोकने का मकसद होता है कि 21 दिन में इक्वल पोजीशन आ जाती है हड्डी की। और अब आपको इस हाथ को ऊंचा नहीं करना है। 1 हफ्ते में या 5 दिन में एक बार हाथ गलती से ऊंचा कर लेते हैं तो ये हड्डी का लॉक वापस से हिल जाता है। फिर अपन सामने लोग कहते हैं कि भैया चाहे मैं हूँ या कोई भी डॉक्टर होता है तो हड्डी अगर गलत जुट जाती है तो उसको दोष देते हैं। अपन अपनी गलती नहीं बताएंगे कि यार अपन ने हाथ ऊंचा कर लिया। अक्सर क्या होता है कि पेशेंट एक बार होता है कि यार मैं तो कुछ नहीं किया। तो अपने को हटके रहना है, अपने को हाथ में स्थिर रखना है ताकि आगे चल के आपका वजन का काम में भविष्य में कभी दिक्कत ना आए। सिर्फ अपने को 2 हफ्ते 3 हफ्ते निकाल दो। और ये कुछ मेडिसिन है। ठंडी में सीटिंग तो दे सकते हैं? हाँ, सीटिंग आप बैठ के जो भी अपना काम है भैया आपकी नजर के सामने आप जो भी काम कराते हैं वो आप करवा सकते हैं। बैठक का है वो आप कर लो, उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है। और खुराक अच्छी लेनी है। नॉनवेज वगैरह चलता है नॉनवेज ले लीजिएगा, अंडे मीट चलता है अंडे मीट अच्छे खाओ। और हड्डियों का सूप बना के लेते हैं तो सबसे बेस्ट है। अभी ऐसे हमारे ये अरोड़ा रेस्टोरेंट है, निक्के भी आप जानते हो कि सरदार जी, निक्के भी आके जो स्टाफ है जो उनका भी भीम टाड़गढ़ का है, जो भैया बैठता है मैनेजर उनका, उसकी भी टीबी और फुफला हड्डी टूटी थी, नीचे की दोनों हड्डियां टूटी थी। उसने अब रेस्टोरेंट घर का ही उनका तो उन्होंने मतलब देख लो कि 20 दिन के अंदर अनबिलीवेबल, मतलब विश्वास नहीं कर सकते दुनिया के अंदर 20 दिन में हड्डी जुड़ ली उन्होंने। सिर्फ ये है कि उन्होंने अच्छा सूप लिया, सूप कौन सा मटन? वही मटन का वही। आपका ये एक्सरे बताना है? एक्सरे दिखाना। सर बोन ये हाँ फर्स्ट ईयर से तो सही है ना? हाँ बिल्कुल, फर्स्ट ईयर में सही है। मैंने रिप चेक कर लिए, फर्स्ट ईयर में कहीं कोई दिक्कत नहीं आ रही है। आज तारीख हो गई है 16 अगस्त।
ये 5-5 दिन की दवाइयाँ लेनी है आपने। और सर सूप कितने टाइम ले सकते हैं? वो तो 2 टाइम ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, 3 टाइम कोई दिक्कत नहीं। कभी अगर आपको लूज मोशन हो भी जाती है नहीं तो हो। उस समय अच्छा तो कई बार क्या होता है, अच्छा नहीं बताना इसलिए फर्ज होता है, कई बार क्या होता है लूज मोशन हो जाती है तो हम देखते हैं लूज मोशन होने का कारण क्या है। तो लूज मोशन हो जाती है क्योंकि कुछ एंटीबायोटिक दवाई भी देते हैं हम आपको। हाँ ये दवाइयाँ हैं, ये तो पेन किलर है सुबह शाम में, ये मल्टीविटामिन है, ये एमोक्सिसिलिन है, और एक ये कैल्शियम की गोली सुबह शाम लेनी है, और एक पाउच आता है कैल्शियम का है ये। हाँ जी, और ये जो 5 दिन में एक बार एक पाउच का दूध में डाल के कभी भी सुबह मॉर्निंग में आप ले सकते हैं। 5 दिन बाद 5वें दिन आएंगे, अगर अपने को आवश्यकता होगी अपन ऐसे कराएंगे, नहीं तो 21 दिन ऐसे करवाएंगे। तो एक प्रॉब्लम और है। हाँ जी। मेरे गाँव में चढ़ गई हुई है। हाँ इसके विषय एक डॉक्टर डेली लिखता है अपने दूध में। दूध में जी दूध वालों ने पाला बोलते हैं। हाँ वास्तव में है वो। गया था मैं तो मुझसे उल्टा लेटा उसके बोला कहाँ दर्द है, बोला यहाँ दर्द है। नो इंजेक्शन रुको, 10 इंजेक्शन में हाँ जो भी जो पैसा लेना ले ले, अब मत ठो। वो दर्द मेरा गया नहीं है, वो कभी कभी उठता है। इसको अभी सेट करना अपनी मजबूरी है, अपन इसको सेट नहीं कर पाएंगे क्योंकि इसको ज़्यादा अपन खाली वैसे प्रेशर देकर सेट कर सकते हैं, लेकिन अभी अगर इसको सेट करते हैं तो क्लाविकल पे असर आएगा, तो कॉलर बोन भी हमें खुल जाएगी। तो अपन अभी थोड़ा सा बचका वेट करेंगे 20 दिन के बाद में। हाँ बाकी इसकी तो आप टेंशन मत लो, स्पाइन का तो कुछ भी हो, लोकल स्पाइन हाँ वो सोडियम में लगा देंगे, हाँ हो जाएगा। मेन अपना विषय अभी है कि जो मेन विषय है कॉलर बोन का, कॉलर बोन जुड़ जाए तो अपना देख लेते हैं, ठीक है हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। ओके।